चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर करें और जो साथ में बेल है उस पर भी क्लिक करें ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने को मिल सके। वेलकम टू माय यूट्यूब एनजी फैक्चुअल चैनल। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियोस एंड थैंक्स फॉर योर लव एंड सपोर्ट। तो व्यूवर्स, आजकल ठंड बहुत ज़्यादा चल रही है और अक्सर लोगों को खांसी जुकाम की तकलीफ तो हर किसी को सता ही रही है। तो खांसी की अचूक दवा हर कोई जानना चाहता है। अक्सर लोग खांसी से परेशान हो जाते हैं लेकिन समझ नहीं पाते कि सूखी खांसी के लक्षण कैसे पहचानें। इसके लिए लोग खांसी की टैबलेट्स या सूखी खांसी का बढ़िया उपचार या कफ वाली खांसी की दवा को तलाशते रहते हैं, लेकिन इससे पहले खांसी के लक्षणों को पहचानने की जरूरत होती है। तो चलिए आज हम आपको बताते हैं कि खांसी में रामबाण घरेलू नुस्खा और खांसी की अंग्रेजी दवा को भी पीछे छोड़ देने वाला उपाय, जो आपको दिलाएगा हर तरह की खांसी से राहत। अगर आप भी खांसी से परेशान हैं तो कोई भी दवा या कफ सिरप आप पर असर नहीं कर रहा तो उससे पहले आप ये नुस्खा जरूर अपनाएं। तो हम क्या कर सकते हैं। इसके जो भी इंग्रेडिएंट्स हैं वो सभी आपकी किचन में ही उपलब्ध हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है कि खांसी की असरकारी दवा के तौर पर आप गर्म पानी और नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आप गर्म पानी में चुटकी भर नमक डालकर उससे गरारे कर सकते हैं। ऐसा करने से आपको खांसी से हुए गले के दर्द से राहत मिलेगी। वो कहते हैं ना कि एक सुनार की 100 लोहार की। तो बस पानी भी खांसी में कुछ ऐसा ही कमाल करता है। अगर आप खांसी से परेशान हैं तो गर्म पानी पिएं। यह गले में जमे कफ को निकालने में आपकी मदद करेगा। तो अब हम आते हैं उस रामबाण उपाय की तरफ। उसके लिए आपको चाहिए शहद, जो हर घर में होता है, और आपको चाहिए इसके लिए मुलट्ठी, और साथ में आपको चाहिए शीतोपलादी चूर्ण। ये भी आपको इजीली मार्केट में मिल जाता है। आपको क्या करना है कि एक बोल लेना है या कोई भी कटोरी, आपको उसमें 1 चम्मच शहद डालना है, 1 चम्मच मुलट्ठी का पाउडर डालना है। इसका पाउडर ही लें या फिर आप मुलट्ठी को लेकर उसको पीस कर पाउडर बना लें, और आधा चम्मच उसमें आप शीतोपलादी चूर्ण डालें। इन सब को मिलाकर आपको अच्छे से एक पेस्ट बना लेना है। ये बहुत ही बढ़िया पेस्ट बन जाता है। तो बस आपको क्या करना है, इसको आपको दिन में 3 बार आधा आधा चम्मच अच्छे से चाटना है जीभ पर रखकर। तो आप देखोगे कि आपको एक बार के इस्तेमाल से ही आपके गले में दर्द में भी आराम मिलेगा, आपको खांसी से भी राहत मिलेगी, और आपकी जमी हुई कफ आराम से बिना किसी और चीज लिए आसानी से बाहर निकलनी शुरू हो जाएगी। तो व्यूवर्स, ये बहुत ही बढ़िया और कारगर उपाय है। इसे आप जरूर आजमा कर देखें, और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, ताकि इन सर्दियों में इस तरह की होने वाली बीमारियों से हर कोई निजात पा सके और इस वीडियो का भरपूर फायदा उठा सके। तो व्यूअर्स, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक टेक केयर, बाय।